मारुति अर्टिका पेट्रोल गाड़ी के शॉकर माउंट कट गए, जो हमारे शॉकर के ऊपर यहाँ पे लगे रहते हैं। और ये कटने के बाद से जैसे ही गाड़ी खराब रास्ते में जाती है, बहुत ही ज्यादा खुड़ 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 की आवाज आने लगती है, क्योंकि शॉकर माउंट और बॉडी के बीच में थोड़ा सा गैप हो जाता है शॉकर माउंट कटने के बाद से। तो ये शॉकर माउंट को आज हम चेंज करेंगे। इसके अंदर ये वाले शॉकर माउंट लगाने वाले MGP के जेन्युइन है, 320 रुपए इसकी MRP है। और ये लगाने के बाद आवाज बिल्कुल खत्म हो जाएगी। अगर आपकी गाड़ी में भी इस तरीके की आवाज आ रही है तो आपको एक बार शॉकर माउंट जरूर चेक करा लेना है। हो सकता है आपकी गाड़ी के भी शॉकर माउंट कट गए हों और वो आवाज करते हों। छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।